काली खांसी से बचाव के घरेलू उपाय, होम रेमेडीज फॉर वूपिंग कफ। जाने काली खांसी से बचाव के घरेलू उपाय, होम रेमेडीज फॉर वूपिंग कफ। सुहागा, कलमी शोरा, फिटकरी, काला नमक और यवक्षार को पीसकर चूर्ण तैयार कर लें। इसे तवे पर भूनकर 2-2 ग्राम की मात्रा में शहद को मिलाकर बच्चों को चटाने से काली खांसी दूर हो जाती है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल नेचुरल नुस्खे में, जिसमें हम आपको कुदरत के अनमोल फल, फूल, सब्जियों और आपको स्वस्थ करने वाले अनेक गुणों से आपको रूबरू कराते हैं, जो जानकारी आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में आप लोगों के लिए बेहद जरूरी है। इसलिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और हमेशा हमसे जुड़े रहें। हमारे इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। बगैर समय गवाए आइए शुरू करते हैं। अडूसा के सूखे पत्तों को मिट्टी के बर्तन में रखकर आग पर गर्म करके उसकी राख को तैयार कर लें। शहद के साथ रोगी को चटाने से काली खांसी दूर हो जाती है। मूली का 50 मिलीलीटर रस और गन्ने का रस मिलाकर दिन में 2 बार पिलाने से कुकर खांसी में लाभ मिलता है। 3 मिलीलीटर नारियल का तेल हल्का गर्म करके बच्चे को पिलाने से खांसी का प्रकोप कम हो जाता है। नारियल की जटा की भस्म करके लगभग 1 ग्राम का चौथा भाग शहद में मिलाकर या पानी से खाएं। इससे 2 से 3 बार में ही खांसी का वेग व खांसी खत्म हो जाती है। अदरक के रस को शहद में मिलाकर 2 से 3 बार चाटने से काली खांसी का असर खत्म हो जाता है। 3 बादाम रात को पानी में डालकर रख दें। सुबह उठकर बादाम के छिलके उतारकर लहसुन की 1 कली और मिश्री के साथ मिलाकर पीस लें। इस मिश्रण को बच्चों को खिलाने से काली खांसी दूर हो जाती है। बच्चों को कुकर खांसी होने पर लहसुन की माला पहनाते हैं, जिससे इसकी गंध खांसने के साथ साथ अंदर चली जाती है और इसी का रस आधा चम्मच शहद के साथ भी पिलाएं। इससे काली खांसी दूर हो जाती है। 10 बूंद या 1 चम्मच लहसुन का रस उम्र के अनुसार शहद मिलाकर प्रतिदिन 2-3 बार सेवन करने से खूब लाभ मिलता है। तवे को आग पर रखकर लौंग को भून लें। फिर उस लौंग को पीसकर शहद में मिलाकर चाटने से काली खांसी ठीक हो जाती है। बच्चों को काली खांसी में 1/4 ग्राम से कम गोलोचन को सुबह शाम शहद के साथ चटाने से लाभ मिलता है। तुलसी के पत्तों के 3 ग्राम रस में शहद मिलाकर चाटने से काली खांसी में बहुत अधिक लाभ मिलता है। तुलसी के पत्ते और काली मिर्च समान मात्रा में पीस लें। इसकी मूंग के बराबर की गोलियां बना लें। 1-1 गोली को 4 बार देना चाहिए। इससे काली खांसी नष्ट हो जाती है। काली खांसी होने पर बच्चों को बिस्तर पर सुलाने से पहले कपूर को तेल में मिलाकर मालिश करें। काली खांसी बंद हो जाएगी। हल्दी की 3 से 4 गांठों को तोड़कर और पीसकर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को 3-3 ग्राम सुबह शाम पानी से लेने से काली खांसी में आराम मिलता है। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी? आप हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। हमारे इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों और परिवार वालों के साथ जरूर शेयर करें। दोस्तों, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल नेचुरल नुस्खे को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हेल्थ केयर फिटनेस टिप्स से जुड़े वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।